ट्यूबें हमारे पास पहुंच गई हैं। जिन गाड़ियों की मैनुअल गियर के अंदर आवाज आ रही है और जो काफी अरसे से हमारे साथ राब्ते में थे कि जब भी स्टॉक आपके पास आया आपने हमें बताना है, तो ये ट्यूबें हमारे पास पहुंच गई हैं। जिन भाइयों को ये ट्यूबें चाहिए वो अल शरीफ ऑटो के नंबर 0308-873-4241 पे राब्ता करें। ये सिर्फ मैनुअल गियर के लिए होती है। जिन गाड़ियों के गियर के अंदर से मैनुअल गियर के अंदर से गूंज आती है, ये ट्यूबें उसके अंदर, ये ट्यूब 1 लीटर के अंदर एक और 2 लीटर के अंदर 2 ट्यूबें डाली जाती हैं। आपकी गाड़ी अगर गूंज कर रही है तो आप इस नंबर पर, बताए गए नंबर पर राब्ता करें और ये ट्यूबें हासिल कर लें। ये काफी अरसे के बाद ये स्टॉक अल शरीफ ऑटो पे पहुंचा है। ये स्टॉक 2-2 3-3 महीने लग जाते हैं पहुंचने में, क्योंकि ये जर्मनी की लिक्विमोली की प्रोडक्ट है। एंटी फ्रिक्शन गियर के अंदर जो फ्रिक्शन पैदा होती है उसको रिमूव करने के लिए। तो जल्दी जल्दी ऑर्डर करें 0308-873-4241 पे और ट्यूबें हासिल करें। अल शरीफ ऑटो केयर। अल्लाह हाफिज।